को अब लेके आ गए हैं एक ऐसी नई जगह पे जहाँ पर आप ही कहोगे कि ये शायद सबसे अच्छी जगह है अभी तक की, और उसके लिए आपको यहाँ की सारी चीज़ों को समझना होगा। आप अगर देखना चाहें तो ये है रुद्र रूप खीर गंगा का। पार्वती जो रिवर है वो यही है, आगे जाकर उसका जो रूप है यही जाके आगे गंगा मैया में मिल जाती है। तो आगे पार्वती भी था, पार्वती रिवर जहाँ से निकलती है, वो 100 किलोमीटर थे हमारे ट्रैक से। हेलो। तो आप देखोगे तो इतनी अच्छी हवा आ रही है और सबसे बेस्ट व्यूज़ आ रहे हैं यहाँ से, बहुत अच्छा। एक पुल भी है, इसको पार करेंगे अभी हम।